दोस्तों नमस्कार, वेलकम बैक ऑन ऑटोमेशन यूट्यूब चैनल। यहाँ पे आपको मैं ऐसी मशीन दिखाऊँ जिसके द्वारा आप कंक्रीट को पीस सकते हो। हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरह का जो मसाला होता है इसको इसमें डाला जा रहा है। काफ़ी ज़्यादा ये अभी थोड़ा फैट है, मोटा है। उसके बाद को इसको पीस दिया जाएगा काफ़ी बारीक में और बहुत ही बारीक इसको कर देंगे। जो हमारे पास बजरी होती है, सीमेंट्स होते हैं जो काफ़ी ज़्यादा हार्ड होते हैं, उनको काफ़ी आप छोटा-छोटा पीस सकते हो इस मशीन के द्वारा। खरीदना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें।